त्याचं नाटक आहे त्यांचा इतिहास आहे नागपूर पासून त्यातून तुम्ही तपासून घ्या जे आर एस एसशी संबंधित आहेत त्यांना देवेंद्र फडणवीसांचीच फक्त चमचेगिरी करता येते त्यांना ये या पुणे शहराच्या भविष्याविषयी काही पडलेलं नाही कोरशे कार प्रकरणात त्यांनी केलेलं उलाढाली जगासमोर आहेत जनतेच्या दबावामुळे आणि आमदार रवींद्र धनगेकर यांनी जो जागृतपणा दाखवला त्याच्यामुळे त्यांना नाईलाजाने कारवाई करावा राज्यामध्ये सध्या ओबीसी विरुद्ध विशेष करून मराठवाड्यात तो वाद सातत्याने जातोय पेट कोण करतोय माहित नाही ते शोधलं पाहिजे धरांगींना सुरुवातीला कोणी ताकद दिली उभय महाराष्ट्राला माहिती त्याच्यावर औरंगाबाद मला मी असं म्हणत नाही की त्यांना कोणी ताकद दिली पण त्याचा त्या संपूर्ण संघर्षाचा फायदा घेण्याचा था प्रयत्न झाला जरांगे त्यांच्या समाजासाठी काम आहेत इतर का काम काही नेते आहेत का ते ओबीसीसाठी काम आहेत हा संघर्ष महाराष्ट्रामध्ये यापूर्वी कधीच झाला नव्हता गेल्या काही वर्षात विशेषतः देवेंद्र फडणवीस यांच्या हाती राज्याचे सूत्र गेल्यावर हा संघर्ष का सुरू झाला हा खरं म्हणजे तपासाचा विषय यापूर्वी राज्यात मागण्या होत्या प्रत्येक समाजाच्या लोक मागत राहिले संघर्ष करत राहिले सरकारकडे त्याची पाठपुळा करत राहिले न्यायालयात प्रकरणं गेली पण देवेंद्र फडणवीस यांच्या हाती राज्या या राज्याचं नेतृत्व भाजपने दिल्यानंतर त्यांनी या जातीय आगी लावण्याचं काम केलं आणि हा महाराष्ट्र खतम करून टाकलं सर्वपक्षीय बैठक होती ती पण था हिंदी में आ, पवार ने कहा महाविकासख्यमंत्री का होना, होना हमारे नेता है मार्गदर्शन अगर चेहरा होता है तो आसान होता है वोट मांगने के लिए तो। सरकार का नेतृत्व तो ये नेता करेगा देश का नेतृत्व तो राहुल गांधी करेंगे मोदी करेंगे और कोई करेंगे लोग चेहरे को भी वोट देते हैं गठबंधन के साथ पार्टी के साथ लोग पार्टी को जरूर वोट करते हैं लेकिन एक बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है परसेंटेज जो चेहरा देख कर भी वोट देते भारतीय जनता पार्टी को वोट करने वाले ऐसे बहुत से लोग हैं वो पार्टी वोट नहीं करते वो मोदी जी को वोट करते देखिए पार्टी को बहुत वोट लोग बहुत कम लोग वोट करते अगर राहुल गांधी का नाम प्रधानमंत्री पद के लिए पहले से आ जाता है तो मुझे लगता है पच्चीस या तीस हमारी इंडिया आघाड़ी बढ़ जाती आप संकेत दे रहे कि महाराष्ट्र में भी जब चुनाव में हो तो चेहरे पर के साथ जाना चाहिए नहीं अभी हम देखिए महाविकास आघाड़ी की जल्दी बैठक हो जाएगी हम तीनों एक साथ बैठेंगे कोई भी चेहरा ले लो आप जिसके ऊपर लोग अपना हो देंगे कोई भी चेहरा नहीं तो हम कहा बोले ये चेहरा मुख्यमंत्री तो दो उद्धव तो तो ठाकरे के चेहरे पर का आगाड़ी ने लोकसभा में वोट मांगे लोगो ने वोट दिया है ना उद्धव ठाकरे साहब की बतौर मुख्यमंत्री जो काम किया था सारे समाज के लिए रा, राज्य के लिए तो उद्धव ठाकरे जी के नाम पर और चेहरे पर लोकसभा में वोट मिला है शरद पवार जी के नाम पर भी वोट मिला है चेहरे पे तो वोट मिलता है। से से चेरा। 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 ही है सर महाराष्ट्र चेहरा है कितनी सीटों की उम्मीद कर रहे हैं आप विधानसभा मुख्यमंत्री रह चुके हैं आपके वो उससे पहले मुख्यमंत्री वही थे तो आपको मेरे से क्या जवाब क्या थे मुझे ना आपको जवाब दे दूंगा कौन चेहरा है महावीर का कौन चेहरा है महावीर का साया है जब आप कायम रहता है कौन है मार मार साया ये लाते लोग तो हैं उधर उठाकर जाते हैं सर हेमंत सोरेन का एक हेमंत सोरेन को रिहा किया गया महत्वपूर्ण बात यह है कि हाईकोर्ट ने जब आदेश दिया तो कहा कि ऐसा लगता नहीं है कि वो इस पूरे मामले में गिल्टी है स्कैम में ईडी और सीबीआई साल जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स को अरेस्ट किया है वो किसी के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला है मैं उदाहरण मुझे पकड़ा था कोर्ट ने कहा उनका क्या संबंध उनके पास अगेंस्ट अनिल देशमुख के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं केजरीवाल जी को पकड़ा है लेकिन ईडी कोर्ट ने कहा उनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है आप उनको परेशान करें। हेमंत सोरेन के बारे में भी यही कहा लेकिन इस देश की एजेंसी मोदी और शाह की प्राइवेट एजेंसी बन गई है और उनके इशारे पर उनके विरोधियों को छल कपट से अरेस्ट कर रहे और जेल में डाल रहे हेमंत सोरेन बेकसूर से हम पहले से बोल रहे हैं केजरीवाल जी बेकसूर है मनीष सिसोदिया निर्दोष है सत्येंद्र जैन निर्दोष है अनिल देशमुख निर्दोष थे संजय राउत निर्दोष थे अगर प्रफुल्ल पटेल जी यशवंत जाधव, प्रताप सरनाई अशोक चवाण ये सब आपके पार्टी में आने के बाद निर्दोष साबित होते हैं और जो आपके विरोधी है गुन्गार साबित होते ऐसा हो सकता कौन सा कानून है ये कानून आपने घर में लिखा है क्या प्रज्ञा सातव यांच्यावरती कारवाईची मागणी आपल्या हिंगोरीच्या खासदारांनी केली इंडिया आघाडीचं काम केलं नाही असा आरोप आहे पक्षाची भूमिका देखील हीच आहे कारवाई झाली पाहिजे त्यांच्यावरती आम्ही चर्चा करू